بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم کیپریکون، میں اجمل ریم آپ کا سولجر، آپ کو آپ کے یوٹیوب چینل پہ خوش آمدید کہتا ہوں۔ کیپریکون کا اچھا وقت شروع ہو گیا ہوا ہے، اچھا وقت آ رہا ہے، جا رہا ہے، بس ٹھیک ہے۔ کیپریکون وقتی طور پہ آپ کو لگتا ہے ایسے جیسے، لیکن نو اٹس اے گڈ ٹائم فار اٹ، اور کیونکہ مبشر لقمان صاحب کا پچھلے 1.5 مہینے سے کوئی مجھے فون نہیں آیا، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ان کا ان کے مسئلے مسائل، ان کے پیسے، ان کے ہر چیز صحیح ہو چکی ہوگی، جس کی وجہ سے جب وہ اس میں آتے ہیں تو پھر ان کو غصہ آتا ہے، پھر وہ غصہ نہیں آتا، پھر وہ مجھے وہ فون کر کے کہتے ہیں تیری اسٹرالوجی تو گئی پارٹ۔ تو اس قسم کے وہ پیار سے مجھ سے یہ گلا کرتے ہوتے کہ کہتے ہو کہ جی فائدہ ہوگا، لیکن اب فائدہ ہو رہا ہے تو ان کا فون نہیں آ رہا۔ اینی ہو، مجھے بھی ملاقات ہوئی، کافی عرصہ ہو گیا۔ کیپریکون، یہ ہفتے کا سٹارٹ آپ کا بہت اچھا ہونے جا رہا ہے، کیونکہ یہ پچھلے 2 دن تو آپ کہہ لیں کہ تھوڑا سا سوچوں میں رہے، ڈھیلے رہے اور سنجیدہ رہے، تو وہی جو پچھلے ہفتے میں نے بتایا، ہفتہ اور اتوار جو تھا یہ آپ کا تھوڑا سا سوشل سیٹ اپ میں صروفیت میں گزرا ہوگا۔ پیر بھی آپ سنجیدگی سے، منڈے جو آپ کا سٹارٹ ہوگا 29 تاریخ کو، بھی ذرا آپ کا سنجیدگی کے ساتھ کام چلے گا۔ 9th کا لارڈ اٹھا، 12th گھر میں چلا گیا، تو کوئی آپ نے ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، ورک پلیس پہ کوئی کنٹروورشل بات نہیں کرنی، کوئی ایسی بات کو نہیں چھیڑنا جو بعد میں آپ کو لینے کے دینے پڑ جائیں۔ مثال کے طور پہ اگر آپ مذہبی رہنما ہیں تو جوش خطابت میں آ کے کوئی ایسی کنٹروورشل بات کو نہ چھیڑ دیجیے گا۔ اگر آپ اینکر ہیں تو کوئی ہارڈ ٹچنگ ایشو کو ایسے کمنٹس نہ دے دیجیے گا جس سے آپ پہ پریشر آ سکتا ہے، آپ کو پرابلم آ سکتا ہے۔ اس لیے اس دن کوشش کیجیے گا کہ سوچ سمجھ کے چلیے گا، کوئی ایسا کام نہیں کرنا جہاں پہ آپ کو کوئی مسئلہ آ جائے، کوئی پریشر آ جائے، ٹھیک ہے۔ اب آگے چلتے ہیں، 9th ہاؤس ہے، 9th ہاؤس ویسے بھی اللہ کی رحمتوں کا ہے، اس دن چیریٹی کیجیے گا، لوگوں کی مدد کیجیے گا، اپنے ریسرچ ورک میں مصروف رہیے گا، اپنے کہیں کسی عبادات میں مصروف رہیے گا، تو یہ وقت اچھا گزر جائے گا، دودھ کا صدقہ کر لیجیے گا۔ آگے چلتے ہیں، بیسٹ ٹائم اپنا کیپریکان، یہ آپ کے 30th نومبر اور 1 دسمبر، یہاں پہ مون اپنے آپ کے 10th گھر میں اور اس کا جو میڈیٹر آپ کے 1st گھر میں پازیٹیو بیٹھا ہے، وینس ہے، بڑا رومانٹک موڈ ہوگا، بڑا چہرے پہ اسمائلی ہوگی، آپ کو کیا کہتے ہیں کہ ہر طرف نا کہتے ہیں جیسے نا بیک گراؤنڈ میں میوزک چل رہا ہوتا ہے، فلیش بیک میوزک چل رہا ہوتا ہے، ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہوتی ہیں، زلفیں اڑ رہی ہوتی ہیں، اس قسم کا رومانٹک قسم کا ماحول ہوگا۔ میں ذرا تھوڑا سا آپ کو نا ماحول بنا رہا ہوں تاکہ آپ انجوائے کر سکیں میری باتوں کو، آپ ایسے ہی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، فکر نہ کریں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ اس کا لارڈ کہاں گیا ہوا ہے، 10th کا لارڈ 1st گھر میں، تو آپ نفسیاتی طور پہ بہت مضبوط ہوں گے، بہت زیادہ ہوں گے، لیکن زیادہ رومانٹزم میں نہیں جانا، عملی طور پہ بھی اسٹرانگ ہونے کی کوشش کیجیے گا، تاکہ کیونکہ آپ سوچوں میں زیادہ رہیں گے، خیالی پلاؤ زیادہ نہیں پکانے۔ آپ کو اپنی زندگی میں مشہور ہونے کا شوق چڑھے گا، اپنے آپ کو مشہور آدمی بننے کا شوق بنے گا، اپنی خود نمائی پہ یقین کا ہوگا، آپ کو اپنی دولت، کاروبار، مالی ساکھ، سماجی رتبے کی وجہ سے دوسروں کو متاثر کرنے کی فکر آپ کے سر پہ سوار ہوگی، اور یہ فکر ستاتی رہے گی آپ کو۔ دولت خرچ کرنے، بڑا آدمی بننے اور خواہش ہوگی، اور اس پہ آپ پیسے خرچ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، آپ کا اسپاؤس یہاں پہ، آپ کی بیگم آپ پہ بہت پیسے خرچ، بلا دریغ پیسے خرچ کرے گی، اور قیمتی چیزوں پہ نا اننیسیسری پیسے آپ کے لٹا دے گی۔ اچھا، آپ بھی تھوڑے سے نا خود غرض اور بے رحم ہونے کے چانسز ہوں گے، آپ کو اپنے ذاتی مفادات یا آپ کی شخصیت نمایاں ہو یا کوئی رتبہ ادھر رتبہ ملے تو اس کو لوگوں کو دکھا سکے، شو مار سکے جسے کہتے ہیں نا، وہ اس پہ، اور جہاں پہ شہرت ملتی ہوگی وہاں پہ سب کچھ لٹانے کو تیار ہو جائیں گے، اور یہ ایک موڑ آپ کا رہے گا۔ اب 10th گھر آپ کو پتہ ہے اسٹیٹس کا ہے،
आपके बिज़नेस का बहुत उठान मिलेगी, बिज़नेस को आपको आपका कारोबार ट्रेड जो भी है वहाँ से आपको ठंडी आएंगी, अच्छा आज प्रॉफिट नज़र आएगा, उड़ता हुआ नज़र आएगा, अब आपका ग्राफ बुलंद होता नज़र आएगा, मनी आपकी पैसों का आपका मसले हल हो जाएंगे, आपको पेशन और फेम में इजाफा होगा, आपकी सर्विसेज को रिकॉग्नाइज़ किया जाएगा, आपके फादर आपके साथ खड़े होंगे, उनकी तरफ से भी आपको हेल्प आउट आप होंगे, आपकी डेडिकेशन बहुत होगी वर्क में और उसको उसको वो लोग एडमिट करेंगे, और आपने आप ऑल एक्शन विच इज़ रिक्वायर्ड फॉर बूस्टिंग द बिजनेस वो आप एवरी एक्शन विल यू विल टेक। बड़ा इसको आप कहते हैं कि हर इनपुट्स देने की कोशिश करेंगे, इधर से भी अपनी पूरी सलीतों को ब्लोए कार लाते हुए आप अपने बिजनेस को उठाने की कोशिश करेंगे। अच्छा डेडिकेशन आपकी कह लें सेल्फ रिलायंस बहुत अच्छी होगी, ट्रेड में कॉमर्स में आपको बहुत ही रिस्पेक्ट मिलेगी, अगर आप पॉलिटिकल फिगर हैं तो ऑनर पॉलिटिकल पावर और डिग्निटी और कमांड में इजाफा होगा। अच्छा वो लोग जो सर्विस करते हैं प्रमोशन होगी, उठान होगी, रिस्पेक्ट होगी, बॉस उन पे बारी बारी जाएगा, उनसे ऐसा काम होगा जिससे उनकी एक इज्जत शोहरत और सब कुछ उसका उनको मिलती नज़र आ रही है। अब वो लोग जो एडमिनिस्ट्रेशन में हैं, जजेस हैं, पुलिस हैं, अथॉरिटी हैं, हुक्मरान के लोग, इनको तो खूब अप्रिसिएशन मिलेगी, कोई ऐसा काम होगा इनको जो मसले मसाइल चल रहे हैं वो ख़त्म हो के, तो दे विल फील कि मुझे ना अल्लाह ताला आपको ना नवाज देंगे। तो इसलिए बेहतर है कि उस दिन आप नफल पढ़िएगा, कोई ना आपको बेहतरी या कोई आप कीजिएगा, अल्लाह आपका भला करे, चैरिटी या सदका एक्सक्यूज़ मी। तो यहाँ पे आपको एडवांटेज दसवें घर के बहुत होंगे। अब आगे चलते हैं, तो मैंने ज़्यादा आपको बता दिए, लेकिन आपने ये नहीं कि ये मन सलवा उतरेगा, यू विल हैव टू डू स्ट्रगल अपनी मेहनत से अपनी हिम्मत से। कहते हैं ना अल्लाह ताला कहते हैं तदबीर कर मैं तकदीर बदलता हूँ, तो ऐसे कामों में आपने हिम्मत करनी है, अपना इनपुट दीजिएगा, बाकी अल्लाह पे छोड़ दीजिएगा, फिर देखिएगा अल्लाह की नवाशें, अल्लाह का सब कुछ देखिएगा। आगे चलते हैं 2 दिसंबर, 2nd and 3rd December, 11वें का लॉर्ड 11वें घर में। अब इसके ये आपने अवेल करना है, ये आपने वहाँ पे मून मार्स है, जब मून मार्स इकट्ठा होता है तो बंदे के अंदर एनर्जी ताकत रुबैस और हर चीज़ एक ऐसे बंदे के ऐसे लड़ाइयाँ लेता है, कहता है भाग कर सब, दिल करता मैं वेला ना बैठा, भाग दौड़ कभी इधर कभी उधर कभी इधर, ताकत दिमाग फ्रेश होता है, ये इस तरह के काम चलते हैं। जैसे आपकी उस दिन जो भी जिस काम में भी हाथ डालेंगे, जिस चीज़ को भी पकड़ेंगे, वो आपका काम होगा, आपकी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी, आपको विशेष पूरी हो जाएंगी, और आपको अपने बहन भाइयों से जो तवक्कात हैं वो पूरी हो जाएंगी, आपको जो अपने दोस्तों से तवक्कात हैं वो पूरी होंगी, दोस्त आपके साथ खड़े होंगे, बड़े आपके साथ खड़े होंगे, एल्डर्स के साथ आपकी तवक्कात पूरी होंगी, अगर आप शादीशुदा नहीं है तो आपकी शादी तय हो जाएगी। ये यकीन कीजिएगा आपको बहुत यहाँ पे ये आपका बेस्ट डे होगा आपका बड़े अरसे बाद कैप्रिकॉर्न। और बस गुस्सा नहीं करना, गुस्से पे कंट्रोल करना, इरिटेट नहीं होना, ओवर करजियस नहीं होना, ओवर टकटिव नहीं होना, यहाँ पे आपने अपने एडवांटेजेस लेने हैं, आपका आपको फ़ायदा उठाना है, आपको यहाँ पे बिजनेस में भी उठान मिलेगी। वो लोग जिनका बाहर का बिजनेस है, यकीन करें वहाँ से आपको बड़ी अच्छी खबरें मिलेंगी, अगर सफ़र भी आपका अगर हो जाएगा, कोई वीज़ा लग जाएगा, कोई यहाँ पे जो आप सोचेंगे अल्लाह ताला आपको नवाजेगा। हाँ अगर किसी का इंडिविजुअल हॉरोस्कोप ख़राब है तो उस पर मैं नहीं कह सकता, लेकिन ओवरऑल कैप्रिकॉर्न को ये बहुत ही एडवांटेजेस देगा, बहुत ही एडवांटेजेस देगा, आपको फ़ायदे ही फ़ायदे मिलेंगे, ख़ास तौर पे या वो जो बैंकर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, फौज वाले हैं, यूनिफॉर्म वाले हैं, पुलिस वाले हैं, ये हर एक को जो प्राइवेट सेक्टर को तो बूस्ट मिलना है, यहाँ पे बहुत बूस्ट मिलना है, तो इसलिए ये आपका बेस्ट टाइम होगा। अब लास्ट जो वीकेंड है वो ज़रा सोच समझ के गुजारिएगा, वो जितना आपने अच्छा एडवांटेज लिया उतना ही टफ टाइम थोड़ा सा मिलेगा। 12वें घर में, 12वें घर में ये 4 दिसंबर और 5 दिसंबर
केतु, मरकरी, सन और मून, और वो 12वें घर में है, और ये तीनों स्वाय केतु के सब नेगेटिव बैठे हैं, इसका मीडिएटर भी नेगेटिव है। तो इसलिए आपको बहुत सोच समझ के खेलना होगा। पहले हम देखते हैं कि 12वें का लॉर्ड उठा दूसरे घर में गया तो क्या होने जा रहा है, पहले तो वो देखते हैं, फिर आपको थोड़ा सा मैं यहाँ पे केयरफुल करना है। आप दूसरों को खुद के लिए इस्तेमाल करके पैसे कमाने की कोशिश करेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको कुछ फ़ायदा नहीं मिलेगा, आप अपने पैसे भी गंवा देंगे, आप पैसा खर्च करेंगे अननेसेसरी, और बचत करने की कोशिश में जो बचे हुए पैसे भी, जमाशुदा पैसे भी अननेसेसरी आपके उड़ सकते हैं। अखराजात बहुत बढ़ जाएंगे, बहुत ज़्यादा अखराजात ज़्यादा होंगे, इनकम कम होगी। अच्छा, इस पे आपके जो इलीगल पैसे छुपाए वो एक्सपोज हो सकते हैं। दो नंबर कामों में मत जाइएगा, कोई काम नहीं करना, आपके नजायज़ तलकात, खुफिया मुलाकातें, इसको छुपा के रखिएगा, एक्सपोज होने के पूरे चांसेस होंगे। सन यहाँ पे डील करता है फेम को, और नेगेटिव और 12वां घर है तो डिफेमनेस होने के पूरे चांस, स्कैंडल बनने के पूरे चांस, पकड़े जाने के पूरे चांस, अंडर हैंड डील करने में आप पे कोई रेड हो सकता है, वो जो रिश्वत लेते हैं उन पे रेड हो सकता है, पकड़े जा सकते हैं। इसलिए कैप्रिकॉर्न, ये दो दिन आपने कोई लीगल एक्टिविटी में नहीं जाना, ठंडे ठंडे लो की पे रहना, कोई लीगल केसेस में अपनी मुदाखलत नहीं करनी, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करना, अपने प्रोफेशन में कोई ऐसी गड़बड़ नहीं करनी जिससे आपका प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए, जिससे आपको मसले मसाइल का सामना करना पड़ जाए। यहाँ पे आप, यहाँ पे अपनी सेहत का ख्याल करना, ब्लड प्रेशर आपका इंक्रीज हो सकता है, लो हो सकता है, शुगर बढ़ सकती है, हॉस्पिटलाइजेशन हो सकती है, पाँव पे चोट लग सकती है, अपने आप सफ़र करेंगे, मोटरसाइकिल चलाएंगे या कुछ करेंगे तो सोचों में बटे होंगे, तो कोई ना कोई आप अपने आप को नुकसान ना पहुँचा लें। इसलिए अपने आप को थोड़ा सा ठंडा रखिएगा, कोई काम ऐसा नहीं करना जिससे मियां बीवी की लड़ाई आपस में हो सकती है, मियां बीवी आपस में एक दूसरे पे फॉल्स एलिगेशन लगा के डिस्टर्ब हो। उतमार मैंने टेलीफोन देखा, फ्लां के साथ बड़े चिपके हुए थे, फ्लां के साथ, तो यहाँ के इस किस्म के फॉल्स एलिगेशन एक दूसरे पे लगाएंगे, एक दूसरे पे शक करेंगे। जब भी सन के साथ केतु, मून के साथ केतु हो तो बंदा स्पेकुलेट बहुत करता है, शक बहुत करता है, फिर उसको हर वक्त दिमाग में एक खुदबुद रहती जिससे वो काफ़ी वो अपने आप को मेंटली डिस्टर्ब रखता है। लिहाजा कोशिश कीजिएगा अपने आप को कूल, काम, और यहाँ पे अपने अखराजात को ख़ास तौर पे बहुत ही कंट्रोल करना होगा, बहुत ही ठंडे होके गुजारना होगा, और फिर आपको उस दिन शाम को थके आ रहे होंगे, कभी किधर कभी उधर कभी इधर, यानी कि अच्छा सफ़र में भी रुकावट आएगी, मैं आपको बता दूँ, कोई आपके वीज़े का या आपके नेशनलिटी पे कोई ऑब्जेक्शन लग जाएगा, या आपकी सफ़र कर रहे हैं तो उसमें भी प्रॉब्लम गुजरेगी, सफ़र के दौरान कोई ना कोई आप बोर होंगे, कोई आपकी खाना अपनी मर्जी का नहीं मिलेगा, कनेक्टेड फ्लाइट मिस हो जाएगी, या जो आप एयरपोर्ट पर बैठे बैठे रह जाएंगे, ये फॉग की वजह से फ्लाइट डिले हो जाएगी, लेट हो जाएगी, मिस हो जाएगी, यहाँ से आप लेट जाएंगे, अगली फ्लाइट आपको नहीं मिलेगी, इस किस्म के चांसेस आपको इरिटेट कर सकते हैं। लिहाजा इस हफ्ते में जाने से पहले आप अपने सदकात करके जाइएगा, गोश्त, सॉरी, किसी को आटा ले दीजिएगा, दो रोटियां खिला दीजिएगा, दूध का सदका कर दीजिएगा, सब्ज़ दाल परिंदों को डाल दीजिएगा, एलर्जी आपको तंग करेगी, स्किन के प्रॉब्लम आपको आएंगे, पाँव पे, नाखून पे चोट लग सकती है, तो इसलिए ना इस किस्म के निज़ाम यानी डाइजेस्टिव सिस्टम आपको तंग कर सकता है। तो वीकेंड जो है ना, ये आपने बहुत मतात सुकून से ठंडे होके गुजारना है, और फिर देखिएगा कि आप अल्लाह ताला की जो आपको मैंने पहले बताई हैं वो रहमतें आपके सर पे होंगी। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।